हाय न्यू पेरेंट्स, आपका डेजिलिंग मॉम्स यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो चलो आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज की वीडियो में हम जानेंगे हमारे जो न्यूबॉर्न्स बेबी रहते हैं तो उनको जब खांसी हो जाती है, सर्दी हो जाती है या बहुत ज़्यादा कफ हो जाता है तो उसमें हम क्या कर सकते हैं। आपको तो पता ही है कि जो छोटे बच्चे रहते हैं या न्यूबॉर्न्स बेबी जो रहते हैं वो अपना कफ तो खुद से बाहर निकाल नहीं सकते हैं। तो हम उनकी हेल्प कैसे करें, हम उनको इस इरिटेशन से कैसे उनको ठीक करें, तो इसके बारे में हम जानेंगे। अब देखो कि जो न्यूबॉर्न्स बेबी रहते हैं उनको जब खांसी हो जाती है या कफ जमा हो जाता है तो बहुत इरिटेशन करते हैं, या तो वो ठीक से नैप नहीं ले पाते या ठीक से खाना भी नहीं खा पाते। तो उसके लिए हम एक होम रेमेडी यूज़ करने वाली है। ये होम रेमेडी हमें घर पर ही बनानी है, बहुत ही आसान है, घर की चीज़ों से बनती है और हमारे न्यू बॉर्न से लेके 8 मंथ के बेबी के लिए ये हो होम रेमेडीज हम यूज कर सकते हैं। तो आप देखोगे जब न्यू पेरेंट्स रहते हैं तो उनको इन सब दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो इन सब दिक्कतों के लिए हम क्या घर में कर सकते हैं। हम डॉक्टर के पास भी जाते हैं, दवाई भी देते हैं, लेकिन जो है इतनी जल्दी असर नहीं हो पाता है। तो हम घर में क्या कर सकते हैं, इसके बारे में जानेंगे। ये होम रेमेडीज जो है हमारे घर की चीज़ों से ही बनती है। घर में जो अपने पास आसान सी चीज़ें रहती है उन्हें मिलाकर हमें ये होम रेमेडीज तैयार करने हैं और बच्चों को पिलाना है। हमारी मियांश के केस में हम लोगों ने ये होम रेमेडी बहुत ज़्यादा यूज़ की है। हमारा बेबी का जब एक्सपीरियंस रहा था, जब उसको बहुत ज़्यादा सर्दी होती थी, कफ हो जाता था, तो हम क्या करते थे, तो वही जानते हैं। ये होम रेमेडीज हमारे लिए तो बहुत आरामदायक रही है, बहुत ही राहत मिली है। तो चलो देखते हैं ये होम रेमेडी कैसे बनाती है। होम रेमेडी बनाने के लिए हमें चाहिए डाबर हनी, जो हमारे घर में अवेलेबल रहता ही है। सेकेंड, हमें चाहिए हल्दी, जो हम घर में सब्जियां बनाने में यूज़ करते हैं, तो वही हल्दी हमें यूज़ करनी है। सेकेंड हमें थर्ड हमें लेना है आपका जो है जायफल। जायफल पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास जायफल है तो आपको जो है उसको मिक्सर में मिक्स करके क्रश करके पाउडर बना लेना है, तो जो है आपका जायफल पाउडर तैयार हो जाएगा। जायफल पाउडर वही है जो हम मसालों की चीज़ों में यूज़ करते हैं। तो यही 3 होम रेमेडीज़ है, यही 3 इंग्रेडिएंट्स है। तो इन्हीं 3 इंग्रेडिएंट्स से हमें जो है ये रेसिपी बनानी है। तो चलो देखते हैं कैसे बनाते हैं। तो हमें पहले लेना है 1 चम्मच हनी। आपको जो है बड़ा 1 चम्मच हनी अब तो आपको जो है हनी जो लेना है, बड़ा चम्मच एक हनी लेना है। उसमें हमें हाफ टी स्पून जायफल पाउडर मिक्स करनी है, हाफ टेबल स्पून जायफल पाउडर मिक्स करनी है। और आपको उसमें थोड़ी सी हल्दी मिक्स करनी है, एकदम थोड़ी सी हल्दी उसमें मिक्स करनी है। आप जो है इन तीनों चीज़ों को एक साथ मिलाइए, पूरा मिक्स ही कीजिए और फिर इसको 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। 10 मिनट क्या होगा, ये जो तीनों इंग्रेडिएंट्स एक साथ मिल जाएंगे और उसका फ़ायदा भी बहुत हो जाएगा। तो अब ये जो होम रेमेडी हमने बनाई है, हम इसको बच्चों को कैसे दे सकते हैं। हमारे न्यूबॉर्न से लेके 1 मंथ से लेके 8 मंथ के बेबी के लिए ये होम रेमेडीज है। तो हम इसको कैसे दें, तो हमें इसको देना है सुबह को, जो हम बच्चे को लंच कराते हैं आफ्टरनून। आप कुछ भी फीड कराते हो या तो मिल्क पिलाते हो, तो जब आपको पता है कि आपका बच्चा भी मिल्क पी के सोएगा या तो उसका नैप टाइम है, तभी आप उसको ये जो है आधा चटवा दो। आपको पूरा उसको पिलाना नहीं है, सिर्फ 1 टेबल स्पून हनी में जो हम लोगों ने बनाया है उसको, उसमें से हमको आधा उसको चटवाना है। वो थोड़ा थोड़ा चट के खाएगा और फिर उसको जो है नैप लेगा तो उसको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी, वो इरिटेशन बिल्कुल भी महसूस नहीं करेगा। फिर हमको जो है उसको जब हम रात को जब उसको कुछ फीड कराते हैं या मिल्क पिलाते हैं, तो आपको पता है उसका अभी सोने का टाइम है, उसका नैप टाइम है, तो आप उसको उस टाइम पर भी थोड़ा चटवा दें। मतलब 1 टेबल स्पून हनी को जो हम लोग बनाएंगे उसको हमें दिन में 2 बार उसको चटवाना है। 2 बार चटवाने से क्या होता है, उसको जो है सर्दी से बहुत ज़्यादा, मतलब आसानी से उसकी सर्दी ठीक हो सकती है। आपको भी कोई तकलीफ नहीं होगी, बच्चे को भी कोई इरिटेशन नहीं होगा और जो है बच्चा अच्छे से नैप ले पाएगा। और आपको जो है ये होम रेमेडी सिर्फ न्यूबॉर्न से लेके 8 मंथ के बेबी के लिए ही अप्लाई करना है।
आप उसमें ज़्यादा कुछ नहीं ऐड करेंगे, जितने 3 इंग्रेडिएंट्स बताए हैं उनमें ही ये चीज़ें ऐड करेंगे। ठीक है। अगर आपके बच्चों को सर्दी के साथ बुखार भी आता है तो आपको ये होम रेमेडीज आप उनको दे सकते हैं। फिर आपको जो है पहले अपने बच्चों का बुखार ठीक करना है और फिर ये होम रेमेडीज आप उसको दे सकते हैं, जिससे क्या है बर्दी की जो बच्चे की जो है सर्दी खांसी या जो भी उसका कफ जमा हो जाएगा वो बहुत जल्दी जल्दी ठीक हो जाएगा और उसको अच्छा लगने लगेगा, जिससे जो है हमारे पेरेंट्स भी हैप्पी और बेबी भी हैप्पी हो जाएगा। तो आपको ये वीडियो कैसे लगा इसमें कमेंट बॉक्स में बताइए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और प्लीज़ बेल आइकन प्रेस कीजिएगा कि आपको अगला जो वीडियो मिले तो आप उसको देख सको। थैंक यू फॉर वॉचिंग।